हेलो दोस्तों, पहले तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, प्रेस दी बेल आइकन फॉर ऑल नोटिफिकेशंस। ऐसे तमाम वीडियोस देखने के लिए देखिए अभी। सीधा ही चढ़ गया ये तो। ये फोर्ड की थी बड़ी। हाँ। देखिए वीडियो में आपको देखने में शायद बहुत छोटा सा दिख रहा होगा कि इस टाइप का एक व्यू, लेकिन मैं बता रहा हूँ बिल्कुल ही